हेलो तो गाइस, आज हम करने वाले लोक दर्शन से टोचन और हमारा बुलडोजर से करने वाले हैं टोचन। चलो करते हैं। सबसे पहले खा लेंगे और लोक दर्शन को। आवाज आवाज करते हैं। लोग पसंद आती है उतनी जान लगता है। चलो हम चलते हैं। कोई गाड़ी ले लेते हैं जाने के लिए। अपनी इस कार पे ले लेते हैं। चलो उतनी हाँ, इसका भी बहुत तगड़ा यार। चलते बुलडोजर लेके चलते हैं। जोड़ नहीं रही बताओ। बहुत दूर हो किसको लोग दर्शन। चलो
चलो गाइस यही करवा देते हैं इनका टोचन। रेडी रेडी स्टडी एंड गो। ठीक है। इस तरह से लोग वजन खींच दिया बिल्डिंग का। और खींच दिया। ओ भाई भाई, ओ भाई बुलडोजर ने लोग रखने खींचे बुलडोजर ने खींचे उनको तो लोग रखने खींच दिया बुलडोजर को। बस बस बस। चैनल सब्सक्राइब करना भाई, इतना ही है।